दोस्तों आज मेरे और रेशो के बीच में समोसा खाने की शर्त लगी है। देखते हैं कौन समोसा पहले खत्म कर लेता है। चलिए शुरू करते हैं। सब जानते हैं जीतोगे तो भाई। हाँ हाँ देखते हैं कौन जीतेगा। चलिए शुरू करते हैं। 1 2 3 स्टार्ट। अब देखते हैं कौन जीतेगा। जीत के दिखाएगा। जीतेंगे तो हमें। क्या लगता है कौन जीतेगा कमेंट में बताइए। देख तो सकते हैं मैं जीत रहा हूँ। जीत नहीं कोई बात नहीं। क्या कोई बात नहीं। हाँ तो नहीं है। आज के जीतने वालों को बाजीगर कहते हैं। ये बाजीगर बन गई। चलिए जब तक ये बाजीगर बन रही है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। अब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।